अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है काशिफ अली और आप देख रहे हैं एरोटेक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं और इससे दूसरों को हैरान कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस रिंगटोन को बनाने के लिए आपको किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं। आपको जस्ट एक वेबसाइट ओपन करनी होगी और वहाँ पर जो है इस टूल को आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड, उस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे खोलिएगा तो आपके सामने जो है ये इस तरह की ऑप्शंस जो हैं वो आ जाएंगी। आपने जस्ट क्या करना है, इन 4 स्टेप को फॉलो करना है। सबसे ऊपर लिखा हुआ है एंटर योर नेम। आपने जस्ट इस पर क्लिक करके अपना नाम एंटर कर देना है, जो भी आपने लिखना हो। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सपोज। यहाँ पे वो आपसे पूछ रहा है चूज टेक्स्ट मैसेज, कि आपको किस किस्म का टेक्स्ट मैसेज चाहिए जब आपको कॉल आए। तो दोस्तों, आप यहाँ पे क्लिक करें तो यहाँ पे देखें प्लीज़ पिक अप द कॉल, इस तरह की रिंगटोन बन जाएगी आपके नाम के साथ। समवन इज कॉलिंग यू, यू हैव ए कॉल, यू जस्ट रिसीव ए टेक्स्ट मैसेज एटसेट्रा। तो मैंने सबसे ऊपर वाली ही ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों, सब इसके बाद ये नीचे कह रहा है थर्ड ऑप्शन पे कि आपने फूल बेल रखनी है या कोई रोमांटिक बेल रखनी है या मैसेज टूल किस तरह की। तो मैंने से कहा कि फोन बेल ही जो है उसको ही आप सिलेक्ट कर दें। दोस्तों, उसके बाद ये कह रहा है प्लीज़ लाइक, रिकमेंड और शेयर। तो आपने यहाँ पे मेक रिंगटोन जो है इसको क्लिक कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये लम्हों के अंदर ही जो है आपकी नाम की एक रिंगटोन तैयार हो चुकी है। आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब आप चाह रहे हैं कि मैं सुनूं कि ये रिंगटोन कैसी बनी है, तो ये प्ले का बटन है, आप इसको प्ले करके सुन सकते हैं। ये देखो, देखें दोस्तों, तो आपका नाम भी बोल रही है पिक अप द कॉल। तो इस तरीके से जो है ये आप कोई भी नाम रख सकते हैं और इसको यहाँ से डाउनलोड का बटन दबा के इस टूल को आप डाउनलोड कर लें और जब भी आपकी फ़ोन रिंग बजेगी तो वो इसी तरह मुख्तलिफ नामों से जो भी आप नाम रखेंगे उससे बजेगी। तो दोस्तों, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।